Hello and welcome to SPMIS Daily Newspaper Analysis. In today's session, we will be taking up important issues of 27th and 28th August 2019. The target of this program is to discuss important issues from UPSC Civil Services exam point of view. The first article of the day is about Amazon forest fire. The article came on page 14 of the Hindu on 27th August. It is relevant to the syllabus from GS Paper 3, Environment and Biodiversity. Context: the article talks about spreading of fire in Amazon forest. So let us have an idea about Amazon forest. It is located in South America. The countries over which this Amazon forest elapsed are Brazil. About 60% of the Amazon forest is over Brazil. 13% over Peru, Colombia, then 10%, and then some insignificant amount over Venezuela, Ecuador, French Guiana, and Bolivia. This is the location of Amazon forest. This darker one represents Amazon forest, and Amazon River passes through it. So this red line represents Amazon River, and on this river itself, the forest is named. Let us have some brief idea about the features of Amazon forest. It is largest evergreen rainforest, having area about 60 lakh square kilometer. The rainfall throughout the year. So rainfall happens throughout the year. As you know that in evergreen rainforest, rainfall keeps on happening throughout the year, especially during the afternoon time. So hum log isko geography apne class mein dekhte hain. और कन्वेक्शनल रेनफॉल होता है इस एरिया में ज़्यादातर, क्योंकि ये ट्रॉपिकल एरियाज में होते हैं अराउंड द इक्वेटर, एंड दैट इज़ व्हाई मोस्टली द टाइप ऑफ रेनफॉल हियर इज ऑफ कन्वेक्शनल टाइप, एंड रेनफॉल ओवरऑल इज अबाउट 250 सेंटीमीटर एंड मोर. द टेम्परेचर इज 22 to 34 डिग्री सेल्सियस. द एवरेज टेम्परेचर इज समवेयर अबाउट 27 डिग्री सेल्सियस. The Amazon forest is very much rich in its biodiversity. It is home to about 400 aboriginal tribes, 4000 plant species, 3000 fish species, and about 370 reptile species. And that is why it has a huge significance as far as biodiversity is concerned. About 20% of the earth's oxygen is produced from Amazon forest, and that is why it is known as lungs of the earth. The recent concern is about the frequent fire in Amazon forest is causing a lot of damage to the Amazon ecosystem. So let us see the causes of fire in the Amazon forest. The factors behind fires. There are some natural factors that causes fire in Amazon forest, like the branches of the forest keep on colliding to produce spark, and the spark sometimes leads to fire and get sprayed. But there are some man-made factors or anthropogenic factors as well, and these factors are leading to more frequent forest fires in Amazon area. So anthropogenic factors like shifting agriculture practiced by the tribals of this area. It often includes clearing of the forest by setting on fire. So shifting agriculture जो यहाँ के tribal लोग practice करते हैं, उसमें वो लोग क्या करते हैं कि forest के अंदर जा करके पहले forest को clear करते हैं, और वहाँ पे 2 साल 4 साल 5 सालों तक, जब तक उस land की fertility बनी रहती है, वहाँ पे वो लोग agriculture practice करते हैं, और जब फर्टिलिटी खत्म हो जाती है तो फिर किसी और एरिया में जाकर के फॉरेस्ट को क्लियर करते हैं और वहां पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते हैं. इसको हम लोग बोलते हैं शिफ्टिंग एग्रीकल्चर. सो इस एरिया के जो ट्राइबल लोग हैं वो फॉरेस्ट को क्लियर करने का एक तरीका अपनाते हैं बाय सेटिंग अप फायर टू द फॉरेस्ट और द ट्रीज इन द फॉरेस्ट एरिया. तो ये फायर कभी कभार अनकंट्रोल्ड तरीके से बढ़ जाता है, एंड दैट लीड्स टू ह्यूज फॉरेस्ट फायर इन अमेजन फॉरेस्ट. एक जो दूसरा फैक्टर है जो हाल फिलहाल में जिस कारण से बहुत फ्रीक्वेंटली फॉरेस्ट फायर्स आ रहे हैं अमेजन एरिया में, वो है पॉलिसी फैक्टर्स बाय द ब्राजीलियन गवर्नमेंट. द न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट ऑफ ब्राजील
Jair Bolsonaro has relaxed many environmental norms regarding protection of Amazon forest for industrial growth. तो जो ब्राजील के नए प्रेसिडेंट हैं उनका ऐसा मानना है कि ब्राजील को अमेजन एरिया को एक्सप्लॉइट करना चाहिए फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ. इस कारण से उन्होंने अपने यहाँ के इंडस्ट्रीज को या फिर लोकल पॉपुलेशन को काफ़ी रिलैक्स कर दिया है एज फार एज इन्वायरमेंटल नॉर्म्स आर कंसर्न, कि आप जाएँ वहाँ पर इंडस्ट्री सेटअप करें, आप जाएँ वहाँ पर फॉरेस्ट को क्लियर करें. और इस कारण से देयर इज मोर एंड मोर इंटरवेंशन ऑफ ह्यूमंस इन अमेजन फॉरेस्ट एरिया बिकॉज ऑफ द रिलैक्स नॉर्म्स ऑफ द ब्राजीलियन गवर्नमेंट. और इस कारण से भी आजकल हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा फॉरेस्ट फायर्स स्प्रेड हो रहे हैं इन अमेजन एरिया, स्पेशली इन द ब्राजील. So let us see the solutions. Amazon forest is a global property. Survival of mankind is linked with it. A particular country cannot be allowed to use it unsustainably for economic growth. तो एक पर्टिकुलर कंट्री अगर ब्राजील इसको बहुत ज़्यादा इरिवर्सिबल डैमेज कॉज कर देता है टू द अमेजन फॉरेस्ट, तो इट विल हैव अ निगेटिव इम्पैक्ट ऑन द इंटायर वर्ल्ड. सो वन कंट्री कैन नॉट ट्रीट इट लाइक इट्स प्राइवेट प्रॉपर्टी. अमेजन हैज टू बी ट्रीटेड एज अ ग्लोबल प्रॉपर्टी. और इसके लिए हम लोग को एक कलेक्टिव डिसीजन लेना पड़ेगा ऑन सम इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स सच एज यूनाइटेड नेशंस. रिसेंटली G7 मीटिंग में द मेंबर कंट्रीज कॉन्ट्रीब्यूटेड 20 million euros फॉर फायर फाइटिंग द फायर्स ऑफ अमेजन फॉरेस्ट. Let us have a practice question on the basis of this topic. Which of the following statements are true? Nile is the longest river of the world, while Amazon River is the largest river of the world in terms of volume discharge. You can post your answer in the comment section. The next question, which of the following statements are true? Phytoplanktons are the largest source of oxygen on earth. Amazon rainforest is the largest rainforest of the world. Let us take the next topic. Nyunatam Aay Yojana. It came on page 9 of the Hindu on 27th August. It is relevant to the syllabus from GS paper 2, governance welfare schemes for vulnerable sections. Context: the Chhattisgarh government has implemented Nyunatam Aay Yojana, basic minimum scheme, as a pilot project in Chhattisgarh. Let us see what is the news. The government of Chhattisgarh will implement Nyunatam Aay Yojana as a pilot project. If successful, the scheme will be implemented in the entire state. Let us see the provisions of this new scheme. ₹72,000 will be disbursed per annum with 12 monthly installments of ₹6,000 each. It will cover 20% of the poorest families of the state, and if possible, the amount will be transferred in the account of woman member of the family to avoid misuse of the fund. What can be the possible benefits of this scheme? It will fulfill the goals of constitution that ensures, that talks about ensuring social and economic justice. It has been mentioned in the preamble as well as DPSP article 38. It will reduce poverty and support social infrastructures like health and education in the state of Chhattisgarh. According to Economic Survey 2016-17, minimum basic income is the fastest way of reducing poverty. You may note that at central level, a similar scheme like PM Kisan is already running, but it is for a specific segment, those people having a land size less than 2 hectares. And those who are involved in agriculture practice. Let us have a practice question. Which of the following statements are true about PM Kisan scheme? It is a central sector scheme. Under the scheme, rupees
thousand per month will be transferred to those having land holding size less than 2 hectares. You can post your answer in the comment section. The next article is about Prime Minister on Environment in G7 and UNESCO. Came on page 13 of the Hindu on 27th August. It is relevant to the syllabus from GS paper 3, Environment and Biodiversity. Context: the Prime Minister Modi has emphasized on conservation of environment in his speech at G7 meet as well as UNESCO's headquarter in Paris. Prime Minister Modi on environment. Let us see what he said, what should be the focus areas regarding environment at G7 meeting. So he said that reduction of use of single-use plastic should be done, promote water conservation, we should focus on harnessing international cooperation for solar energy, and we should also focus globally on conservation of floras and faunas. Let us see what he said at UNESCO's headquarter at Paris. So, India will achieve most of its target of Paris climate deal in next 18 months, according to Prime Minister Modi in UNESCO's headquarter. So, let us have a brief idea about Paris climate deal. Paris climate deal was finalized at COP, Conference of Parties 21 of United Nations Framework Convention on Climate Change in 2015 in Paris, and that is why it is known as Paris Climate Deal, since it was finalized in Paris. It was 21st Conference of Parties under United Nations Framework Convention on Climate Change. The deal laid the framework for climate change reduction 2020 onwards after expiry of Kyoto Protocol. So in basic environment class we see that Kyoto Protocol is to expire on by 2020. So Kyoto Protocol first time was, it was implemented in 2008. The Kyoto Protocol first part was functional from 2008 to 2012. Then Kyoto Protocol second part was functional from 2012 to 2020, and from 2020 onwards Kyoto Protocol will be replaced by Paris Climate Deal regarding conservation of environment. Under the new agreement, Paris Climate Deal, it laid the system of INDC, intended nationally determined contribution. It is a non-binding self-commitment to combat climate change. So under the new provision, under the new agreement, ab duniya bhar ki countries ko koi target diya nahi jayega. Ab duniya bhar ki countries jo hain wo khud apna ek commitment, apna ek target fix karengi ki ye hamare hisab se ek target hai regarding conservation of environment, and this target will be declared and decided by the countries themselves, and they just have to meet it. Ye binding nahi hoga, it will have just moral obligations but no legal obligations. So the new Paris climate deals INDC is not legally binding. Ek country jaise India hai, इसने कुछ कमिट किया एट दिस पेरिस क्लाइमेट डील कि हम लोग ये इन्वायरमेंटल कमिटमेंट्स पूरे करेंगे, तो अब इंडिया को इसको फुलफिल करना है, बट इफ इट फेल्स देयर विल बी नो लीगल एक्शंस अगेंस्ट इंडिया. दैट इज व्हाई पेरिस क्लाइमेट डील इज नॉन बाइंडिंग, इट इज जस्ट अ मोरल ऑब्लिगेशन. लेट अस सी INDCs डिक्लेयर्ड बाय इंडिया. सो India declared that about 33 to 35% reduction in emission intensity per unit GDP by 2030 with respect to 2005 level. तो emission intensity per unit GDP का मतलब है कि जितना गीगाटन हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड या और अदर इक्विवेलेंट ग्रीन हाउस गैसेज हम लोग प्रोड्यूस करते हैं फॉर वन यूनिट ऑफ GDP, उसका हम लोग 33 to 35% रिडक्शन करेंगे बाय 2030 विथ रिस्पेक्ट टू 2005 लेवल. माइंड इट, इट इज नॉट ओवरऑल इमिशन, ऐसा सवाल यूपीएससी में ऑलरेडी आ चुका है, इट इज इमिशन पर यूनिट GDP.
Second INDC declared by India is 40% of India's energy production will come from renewable sources by 2030. The third INDC, 2.5 to 3 billion tons of extra carbon sink will be created in form of forests and tree covers by 2030. Let us have a practice question on the basis of this topic. Which of the following statements are true? UNESCO is one of the six principal organs of United Nations, and Conference of Parties of United Nations Framework Convention on Climate Change are held biennially. You can post your answer in the comment section. The next article, RBI transfers rupees 1.7 lakhs crore to the government. Came on page 10 of the Hindu on 28th August. It is relevant to the syllabus from GS paper 3, Indian Economies, issues related to planning. The RBI has decided to transfer rupees 1.76 lakh crore to the government for fiscal year 2018-19. तो लास्ट फिस्कल ईयर के लिए आरबीआई ने इतना पैसा ट्रांसफर करने का डिसीजन लिया है. लेट अस सी दिस न्यूज इन डिटेल. 1.76 लाख करोड़ ट्रांसफर करेंगे फॉर द ईयर 2018-19. इसके दो पार्ट होंगे. इट विल बी ट्रांसफर्ड अंडर टू हेडिंग्स. सो लेट अस सी द टू हेडिंग्स. फर्स्ट विल बी ट्रांसफर्ड एज डिविडेंड और प्रॉफिट. इसको सरल शब्दों में अगर मैं आपको बताऊं, सो यू मस्ट बी नोइंग दैट अकॉर्डिंग टू एन एक्ट, आरबीआई एक्ट ऑफ 1949, आरबीआई इज कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट, इट्स अ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज. तो आरबीआई के जितने भी प्रॉफिट होंगे वो गवर्नमेंट को जाना चाहिए, बिकॉज इट इज होल्ड बाय द गवर्नमेंट, इट इज अ गवर्नमेंट कंपनी. सो आरबीआई को जो प्रॉफिट हुआ है इन द ईयर 2018-19, दैट इज अबाउट 1.3 लाख करोड़. प्रॉफिट को सरल शब्दों में, आई हैव सिंप्लीफाइड द थिंग्स, इसको हम लोग सरप्लस भी बोलते हैं. सो डिविडेंड और सरप्लस और प्रॉफिट इन द ईयर 2018-19 ऑफ आरबीआई इज 1.23 लाख करोड़. इन सिंपल टर्म्स द प्रॉफिट कैन बी इनकम माइनस एक्सपेंडिचर्स. सो वो इतना प्रॉफिट हुआ है जो आरबीआई गवर्नमेंट को ट्रांसफर करेगी. आरबीआई के जो इनकम्स होते हैं वो मोस्टली गवर्नमेंट बॉन्ड से आते हैं. दूसरा, इट कम्स फ्रॉम द इंटरेस्ट अर्नड बाय आरबीआई फ्रॉम कॉमर्शियल बैंक्स. आपको पता है रेपो रेट पे कॉमर्शियल बैंक्स लोन लेते हैं आरबीआई से, तो उसके बदले में उनको कुछ इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है. उसके अलावा लॉन्ग टर्म लोन लेते हैं कॉमर्शियल बैंक्स फ्रॉम आरबीआई ऑन बैंक रेट्स, वो भी इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है कॉमर्शियल बैंक्स को. तो इस तरह से आरबीआई की एक इनकम जनरेट होती है, साथ ही साथ उनका कुछ ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर होता है. उन दोनों का जो डिफरेंस होगा उसको आरबीआई सरप्लस बोलता है, और हर साल वो सरप्लस आरबीआई ट्रांसफर कर देता है टू द गवर्नमेंट. उसके अलावा आरबीआई विल ट्रांसफर अबाउट 53,000 करोड़ रुपीस फ्रॉम द कंटिंजेंसी फंड ऑफ आरबीआई. कंटिंजेंसी फंड ऑफ आरबीआई इज वन ऑफ द थ्री फंड्स दैट फॉर्म्स इट्स इकोनॉमिक कैपिटल. इस पॉइंट को हम लोग डिटेल में देखेंगे आगे. पहले प्रॉफिट एंड डिविडेंड वाले पार्ट को एक बार फिर से समझते हैं, ये वाले पार्ट का थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं, देन वी विल टेक अप दिस पार्ट अगेन. सो अगर आप देखो तो पिछले छह सालों का ये ट्रांसफर है, द सरप्लस अमाउंट दैट हैज बीन ट्रांसफर्ड, द प्रॉफिट और द सरप्लस अमाउंट दैट हैज बीन ट्रांसफर्ड बाई आरबीआई. सो इट हैज बीन 33,000, 52,000, 65,000, 65,000, 30,000, 50,000. एकाएक से 2018-19 में आरबीआई का सरप्लस हो गया है 1,23,414 करोड़. इतना सरप्लस आरबीआई ट्रांसफर कर रही है टू द गवर्नमेंट. उसके अलावा अबाउट 53,000 ये ट्रांसफर कर रही है फ्रॉम द कंटिंजेंसी फंड. दोनों को मिला करके 1,76,000 हो जाता है. इसके पहले तक, पिछले साल तक, आरबीआई अपने कंटिंजेंसी फंड से कुछ भी नहीं देती थी. ये जो एक्स्ट्रा एडिशन हुआ है, ये जो 52,000 का, वो इसी साल हुआ है. सो पहले ये समझते हैं कि आखिर ये इतना बड़ा अमाउंट कैसे आ गया. पिछले सालों का आप एवरेज देखें तो बहुत कम है, इट इज़ अबाउट मोर देन 2.5 टाइम्स दिस ईयर. सो हाउ प्रॉफिट और डिविडेंड सूट अप टू अबाउट 1.23 लाख करोड़ फ्रॉम अबाउट 50,000 करोड़ इज येट नॉट नोन.
इट विल बी क्लियर व्हेन आरबीआई पब्लिशेज इट्स एनुअल रिपोर्ट। तो अभी आरबीआई की एनुअल रिपोर्ट आनी बाकी है, जिससे हमें एग्जैक्ट पता चलेगा कि इस साल आखिर ऐसा क्या हो गया कि आरबीआई का सरप्लस इतना ज़्यादा हो गया है। नाउ लेट अस फोकस ऑन दिस कंटिजेंसी पार्ट, ये कहाँ से आया है, इस साल आरबीआई ने ये फंड क्यों ट्रांसफर करने का डिसीजन लिया है, कंटिजेंसी फंड। सो बिफोर अंडरस्टैंडिंग द ट्रांसफर फ्रॉम कंटिजेंसी फंड, लेट अस हैव अ लुक अबाउट द टाइप्स ऑफ फंड्स अवेलेबल विथ आरबीआई। सो द फर्स्ट टाइप ऑफ फंड अवेलेबल विथ आरबीआई इज नोन एज कंटिजेंसी फंड, एंड राइट नाउ आरबीआई इज हैविंग अबाउट 2.3 trillion रुपीज विथ इट एज कंटिजेंसी फंड। द सेकेंड फंड इज करेंसी एंड गोल्ड रिवैल्युएशन अकाउंट। तो करेंसी से यहाँ मतलब है जो फॉरेन करेंसीज, आपको पता है कि आरबीआई फॉरेन करेंसीज डॉलर, यूरोज, जापानीज येन, इन सबको होल्ड करके रखती है, तो वो भी तो आरबीआई के फंड में आएगा। दैट करेंसी और फॉरेन करेंसी प्लस गोल्ड रिवैल्युएशन, यू नो दैट आरबीआई कीप सम गोल्ड ऑल्सो विथ इट, और ये करेंसी एंड गोल्ड फंड आरबीआई इसलिए रखती है कि अगर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डनरी इमरजेंसी सर्कमस्टांस डेवलप हो जाए, कोई फाइनेंशियल स्ट्रेस डेवलप हो जाए इन द कंट्री, उस टाइम में इस फंड को यूज कर सकें फॉरेन करेंसी। मान लो किसी कारण से रुपी बहुत ज़्यादा डिवेल्युएट हो जाए, डिप्रिसिएट हो जाए, उसकी वैल्यू बहुत ख़राब होने लगे, उस केस में ये फॉरेन करेंसी या गोल्ड काम आएगा, तो ये अकाउंट अलग से रखती है आरबीआई। उसके अलावा कुछ छोटे मोटे अकाउंट होते हैं, सम इनसिग्निफिकेंट अमाउंट, उसमें आरबीआई के लगभग 0.3 trillion रुपीज पड़े हुए हैं। सो द टोटल फंड्स या इकोनॉमिक कैपिटल, इसको हम लोग बोलते हैं, विथ आरबीआई इज अबाउट 9.6 trillion रुपीज इकोनॉमिक कैपिटल। इकोनॉमिक कैपिटल का मतलब होता है जब भी आप कोई बिजनेस कर रहे होते हैं तो कुछ एक फंड आप बगल में निकाल करके या एक अलग अकाउंट में निकाल करके रख देते हैं कि एक्स्ट्रा ऑर्डनरी सर्कमस्टांस में मैं ये फंड यूज करूंगा, उसके अलावा आप अपना डेली का प्रॉफिट एंड एक्सपेंडिचर को बैलेंस मैनेज करते हैं, इनफ्लो एंड आउटफ्लो मैनेज करते हैं, उसके अलावा कुछ इकोनॉमिक कैपिटल आप अलग से साइड में रख देते हैं किसी एक सेपरेट अकाउंट में, एंड फॉर आरबीआई दिस इज द इकोनॉमिक कैपिटल केप्ट अंडर 3 headings। अब आपको एक चीज समझनी है कि 2018 दिसंबर में गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया बिमल जलान कमिटी ऑन इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क ऑफ आरबीआई। गवर्नमेंट ने ये कमेटी इसलिए बनाई बिकॉज इट वांटेड टू दिस कमेटी टू सी कि इतना ज़्यादा इकोनॉमिक कैपिटल क्या आरबीआई को रखना चाहिए या कुछ एक अमाउंट उसको भारत सरकार को ट्रांसफ़र कर देना चाहिए, क्योंकि आपको एक बात समझनी है कि आखिर ये पूरा पैसा आइडली पड़ा हुआ है एक जगह पे, अगर ये पैसे का इसका कुछ एक पार्ट निकाल करके हम लोग इंडियन इकोनॉमी में इन्वेस्ट कर दें तो हो सकता है कि अभी इंडियन इकोनॉमी में थोड़ा ग्रोथ आए, बूस्ट मिले इकोनॉमी को। तो इस कारण से गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई कि टू सी इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क कि कितना इकोनॉमिक कैपिटल एग्जैक्टली आरबीआई को रखना चाहिए, इज दिस अमाउंट टू बिग या फिर इसमें से कुछ एक पैसा निकाला जा सकता है या ये अमाउंट इनफ है, ऑप्टिमम है। इस पे बिमल जलान कमेटी की रिपोर्ट आई, बिमल जलान कमेटी ऑन इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क, इनकी रिपोर्ट आई। इसमें इन्होंने साफ साफ कहा कि नो ट्रांसफर ऑफ फंड फ्रॉम करेंसी एंड गोल्ड रिवैल्युएशन फंड। तो मैंने जैसे आपको बताया था कि करेंसी एंड गोल्ड रिवैल्युएशन फंड में अबाउट 6.9 ट्रिलियन रुपीस पड़े हुए हैं, बिमल जलान कमेटी ने कहा कि इससे कोई भी पैसा भारत सरकार को ट्रांसफर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये पैसा फॉरेन करेंसी एंड गोल्ड तभी का यूज करना चाहिए जब इंडिया के अंदर कोई हाईली इकोनॉमिक स्ट्रेस वाली सिचुएशन क्रिएट हो जाए, नॉर्मल सर्कमस्टांसेज में इस पैसे को हमें टच नहीं करना चाहिए। बट अकॉर्डिंग टू बिमल जलान कमिटी द परसेंटेज ऑफ कंटिजेंसी फंड कैन बी केप्ट बिटवीन 5.5 to 6.5%। इसको समझते हैं, तो मान लो कि आरबीआई के पास टोटल असेट है 100 रुपए का, 100 रुपीज, उसमें से आरबीआई कुछ पैसा जो है बैंक्स को दे देगी, फॉरेन मार्केट में लगा देगी, कहीं भी लगा देगी, कुछ एक पैसा वो अपने इकोनॉमिक कैपिटल की तरह अपने पास रखती है। जैसा मैंने आपको बताया कि हर एक बिजनेस में कुछ एक पैसा आपको एक सेपरेट अकाउंट में रखना पड़ता है टू मीट द एक्स्ट्रा ऑर्डनरी सर्कमस्टांसेस,
तो वैसे ही आरबीआई ने कुछ एक पैसा एक सेपरेट अकाउंट में रख रखा है, दैट अकाउंट इज हैविंग 26.5% रुपीज। इसका मतलब सरल शब्दों में बोला जाए तो अगर आरबीआई के पास टोटल 100 रुपये हैं तो उसमें से 26.5 रुपीज आरबीआई ने अपने पास रखा हुआ है, रिमेनिंग 73.5 रुपीज आरबीआई ने कहीं भी एसेट क्रिएट किया हुआ है। उस 26.5 रुपीज में से अभी के टाइम में 6.8 रुपीज या 6.8% जो पैसा है दैट इज इन द फॉर्म ऑफ कंटिंजेंसी फंड। रियल सेंस में उसका अमाउंट हो जाता है 2.3 ट्रिलियन। आरबीआई, ये जो बिमल जलान कमिटी है ऑन इकोनॉमिक फ्रेमवर्क कैपिटल, इसका कहना है कि जो कंटिंजेंसी फंड है जो अभी के टाइम में इट इज 6.8% ऑफ द टोटल एसेट ऑफ आरबीआई, दैट कैन बी रिड्यूस टू 5.5 to 6.5%, इस रेंज में रखा जा सकता है। सो कंटिंजेंसी, सरल शब्दों में बोला जाए तो कंटिंजेंसी फंड से कुछ पैसा भारत सरकार के अकाउंट में ट्रांसफर किया जा सकता है, क्योंकि कंटिंजेंसी फंड में जितना अभी पैसा पड़ा है दैट इज टू मच इन सरप्लस। और इस कमिटी की रिकमेंडेशन पे एक आरबीआई की बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट की गई एंड द आरबीआई बोर्ड डिसाइडेड टू कीप द कंटिंजेंसी फंड टू 5.5% एंड द एक्स्ट्रा 1.3%। मैंने आपको बताया कि अभी आरबीआई के पास जो कंटिंजेंसी फंड है दैट इज 6.8% ऑफ द टोटल एसेट ऑफ आरबीआई, उसको घटा करके 5.5% करने का फैसला लिया गया है अकॉर्डिंग टू द बिमल जलान कमिटी। एंड जो एक्स्ट्रा 1.3% जो फंड था इन कंटिंजेंसी अकाउंट, उसको ट्रांसफर करने का डिसीजन लिया गया है टू द गवर्नमेंट। सो दिस 1.3% कम्स टू बी समवेयर इक्वल टू 54,000 करोड़ एंड दिस विल बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम द कंटिंजेंसी फंड ऑफ आरबीआई टू द गवर्नमेंट। लेट अस सी द बेनिफिट्स ऑफ द ट्रांसफर ऑफ द फंड्स। इट विल हेल्प द गवर्नमेंट टू मीट द टारगेट ऑफ 3.3% ऑफ फिस्कल डेफिसिट ऑफ जीडीपी फॉर द फिस्कल ईयर 2018-19। दिस 3.3% इज द फिस्कल डेफिसिट टारगेट ऑफ द गवर्नमेंट एंड इट विल हेल्प द गवर्नमेंट टू मीट द टारगेट ऑफ फिस्कल डेफिसिट। द एडिशनल फंड विल हेल्प द गवर्नमेंट टू इंक्रीज पब्लिक स्पेंडिंग फॉर पब्लिक ग्रोथ। लेट अस सी द कंक्लूजन ऑफ दिस आर्टिकल फ्रॉम द न्यूज़पेपर। द आर्टिकल सेज दैट स्टेप इज लीगली करेक्ट एज द गवर्नमेंट इज सोवरेन सो इट हैज पावर टू यूज द फंड अकॉर्डिंग टू इट्स नीड, बट एट द सेम टाइम इट ऑल्सो सेज दैट इट इज मॉरली रॉन्ग एज द एडिशनल फंड ऑफ आरबीआई शुड बी आइडियली यूज इन द टाइम ऑफ फाइनेंशियल डिस्ट्रेस। अपार्ट फ्रॉम दिस, फॉर्मर आरबीआई गवर्नर्स रघुराम राजन एंड उर्जित पटेल वे आर ऑल्सो नॉट इन फेवर ऑफ ट्रांसफर ऑफ एडिशनल फंड फ्रॉम आरबीआई अकाउंट टू द गवर्नमेंट। द सेड दैट इट विल हिट द आरबीआईज रेटिंग एंड इट विल इंक्रीज इट्स बोरोइंग कॉस्ट। सो दीज आर सम नेगेटिव आस्पेक्ट्स ऑफ ट्रांसफर ऑफ एडिशनल फंड फ्रॉम द कंटिंजेंसी फंड टू द अकाउंट ऑफ गवर्नमेंट। लेट अस हैव अ प्रैक्टिस क्वेश्चन ऑन द बेसिस ऑफ दिस टॉपिक। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू? आरबीआई वॉज एस्टैब्लिश्ड अकॉर्डिंग टू आरबीआई एक्ट ऑफ 1935। इट रेगुलेट्स बोथ मॉनिटरी एंड फिस्कल पॉलिसीज इन इंडिया। यू कैन पोस्ट योर आंसर इन द कॉमेंट सेक्शन। लेट अस सी द आंसर्स ऑफ द प्रैक्टिस क्वेश्चन ऑफ लास्ट लेक्चर। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू? द एलिवेशन ऑफ वेस्टर्न घाट इंक्रीजेज एंड एज वन मूव फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ। सो इफ यू सी दिस इमेज दैट रिप्रेजेंट्स द एलिवेशन ऑफ वेस्टर्न घाट्स, यू विल सी दैट द एलिवेशन ऑफ वेस्टर्न घाट इज हाइयर इन द सदर्न सेगमेंट। नीलगिरी एंड कार्डमम हिल्स आर हाइयर। सो दिस स्टेटमेंट बिकम्स रॉन्ग एज वन मूव्स फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ द एलिवेशन डिक्रीजेज रादर दैन इंक्रीजिंग। सेकेंड स्टेटमेंट, वेस्टर्न घाट इज नोन एज नीलगिरी इन महाराष्ट्र। वेस्टर्न घाट्स आर लोकली नोन बाई डिफरेंट नेम्स सच एज सह्याद्री इन महाराष्ट्र, नीलगिरी हिल्स इन कर्नाटक एंड तमिलनाडु एंड अन्नामलाई एंड कार्डमम हिल्स इन केरला। सो दिस स्टेटमेंट ऑल्सो बिकम्स रॉन्ग। द करेक्ट आंसर विल बी डी। Which of the following state in India has highest reserve of mica? The article that we had seen, it was about
child labor in states of Bihar and Jharkhand in mica mines. But if you see the reserves of mica in India, the highest reserve of mica is in Andhra Pradesh, about 41%. Bihar and Jharkhand have very insignificant amount of mica. So the correct answer will be C, Andhra Pradesh. Third question, which of the following statements are true about Central Vigilance Commission? It has been established on recommendation of Santhanam Committee on Prevention of Corruption. It investigates the corrupt offenses mentioned in the Prevention of Corruption Act 1988. So before we attempt this question, let us have some basic understanding. CVC does not investigate, mind it. The first statement is right, that we had discussed in the last lecture as well. A Santhanam Committee on Prevention of Corruption was established by the central government in 1964, and on the recommendation of this Santhanam Committee, CVC was established. But CVC does not investigate, it just keeps on vigilance regarding corruption in public offices. For investigations, it depends on CBI. So this second statement is wrong. The correct answer will be A, one only. That is for the day. Thank you.